call, we have started the topic on flip-flop, and in the topic of flip-flop, we have discussed that in the yesterdays, combinational logics were studied by us, in which output only depends on input, whereas in sequential, output depends on input as well as the last output or past history it remembers. It means the output not only depends on the input but also on the last output, and the examples also we have seen it is flip-flop. So we have seen 1-bit memory cell. When the inverted cross connected, we form it as a memory. Only thing is, we were having a drawback, like we were not able to enter the inputs. In order to do that, we have connected one more. You can say first we said key inverter, we have changed with NAND or NOR, and then connecting an extra inverter, we have made a RS flip-flop. So we have seen for different possible inputs 0001, 1011. We were getting the truth tables like this one, that for 00 there is a no change. If the reset is 1, the thing will be resetted, output will be resetted, that is output will be 0. If S is 1 and R is 0, output will set. And for 11, we are not able to get any output, or we can say predictable output, and that's why it is forbidden or not used. So that way we have seen with the timing diagram also how the output we were able to get. Then we have seen a clogged RS flip-flop. There is one more input we have added, where these two NAND gates we have synchronized with the common clock. So we can say whenever the clock activates the NAND, it activates the both NAND. So whatever at that time available at the S and R, accordingly the effect will take place at the output. So we can say the clock is acting as a synchronization for synchronization purpose. So we have seen if the clock is 0 irrespective of S and R, it remains no change. Whereas if clock is 1, it performs its original, we can say, or the intended work. That is, if it is 00, there will be no change. If reset is 1, there will be reset. If set is 1, there will be a set. And 11, as usual, we do not use. So we say it is not used, or we say it is a race condition. So this is the same diagram I have drawn, and with the time diagram you can see, and the comparison between combinational circuit and sequence. Now let us see what is the drawback with this RS flip-flop. The drawback with this RS flip-flop is this one, the last thing, that we cannot give S and R as 1-1. So this is a drawback. Now what should be the remedy? So for that, we'll go for the next flip-flop, that is JK flip-flop. So we'll start with a JK flip-flop. So if you can remember how we have started our journey, we have taken these two NAND gates. What we did, we just cross-coupled, connected this one like this one. Then in order to have the input, we have connected a one more NAND here, and here one more NAND. Then earlier we have given this as a S and this as a R. Later on, we have changed this like this one to make it a third input, that is clock. Now when we want to make it a JK flip-flop, not a big change one is supposed to do, only change will be what you are supposed to do. So as usual, ye S ki jagah aap kya bolenge, isko J, aur iski jagah hum log bolenge K, aur change ek hi karna hai ki yahan se one more ek feedback lena hai, और वो फीडबैक क्रॉस कपल्ड कनेक्ट करना है, मतलब जे वाला क्यू बार पे और के वाला क्यू पे. हो गया आपका जे के फ्लिप-फ्लॉप, समझ में आ रहा है ये क्या किया मैंने? एक अपन ने फीडबैक लगाया जो क्रॉस कपल्ड कनेक्ट कर दिया. अब देखते हैं कि इसके हिसाब से चेंज क्या आएगा इसमें. तो लेट अस सी द ट्रूथ टेबल फॉर दिस. तो क्लॉक के साथ में है तो क्लॉक के साथ में देखते हैं, अदरवाइज विदाउट क्लॉक भी देख सकते थे हम. और ये हमारा आउटपुट. अब एज यूजुअल आप ही बताओ, क्लॉक अगर जीरो रहेगा तो इरेस्पेक्टिव ऑफ जेके हमारा आउटपुट क्या रहेगा? हमारा आउटपुट ये रहेगा कि ये जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, तो यहाँ पे वन आ जाता है, यहाँ पे वन आ जाता है. और एज यूजुअल इस पार्ट में जब वन आता है, तो हमने ऑलरेडी देख चुके हैं कि ये नो चेंज ही आता है, कि जब क्लॉक जीरो रहता है तो जे और के कुछ भी रहे, यहाँ पे हमको 1-1 आता है. और इसकी वजह से जब ये 1-1 आता है तो हमको ये आउटपुट हमको मालूम नहीं रहते, तो हमको एज्यूम करना पड़ता है. जब जीरो एज्यूम करते हैं तो हमको जीरो आउटपुट आता है, वन एज्यूम करते हैं तो हमको वन आउटपुट आता है. इससे हमको पता चलता है कि ये लास्ट आउटपुट रखता है,
ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, तो आई थिंक आई शुड नॉट रिपीट इट. सो नेक्स्ट, इसमें चार एंट्री चले गई क्योंकि इसके 00, 01, 10, 11 जेके के. अब क्लॉक अगर 1 है तो क्या होगा, तो इसके चार कंडीशन रहेंगे, एक 00 वाला, एक 01 वाला, एक 10 वाला और एक 11 वाला. तो हम 1 by 1 देखेंगे सब. अब क्लॉक 1 दे दिया तो ये भी इनेबल हो गया, ये भी इनेबल हो गया. जब NAND गेट का एक भी इनपुट 1 रहता है तो दूसरे इनपुट देखने पड़ते हैं क्या है और क्या नहीं. लेकिन जे 0 है, ये 0 है और ये 0 है. अगर एक भी इनपुट 0 रहता है तो आउटपुट क्या आता है NAND का, एक भी इनपुट अगर 0 रहा तो आउटपुट 1 आता है. ये पक्का है कि नहीं NAND का? देखो ये ट्रुथ टेबल बनाया है, जब दोनों 1 रहते तो 0 होता है, अदरवाइज सभी 1 रहते आउटपुट. तो एक भी इनपुट अगर 1 हो गया तो आउटपुट क्या, सॉरी, एक भी इनपुट अगर 0 रह गया तो आउटपुट क्या रहता है, 1. तो ये जे 0 दिया है और के भी 0 दिया है तो ये अपने आप 1 आ गया, यहाँ पे 1 आ गया. और यहाँ जब 1 आता है तो क्या होता है, हम पहले यहाँ देख चुके हैं, इसलिए मैं ये भी दोबारा नहीं लूंगा. आई से नो चेंज, ठीक है, ये आप खुद स्टडी करो, ऑलरेडी मैंने पढ़ाया है, या फिर लास्ट वीडियो रिपीट देख लो एक बार. नाउ लेट अस सी कि 01 दिया तो क्या होगा. एक्चुअली इसके पहले तीनों ये जो चीजें ये हो चुकी है, लेकिन फिर भी ठीक है, कुछ तो चीजें लेना ही पड़ेगा, एकदम से छोड़ देने से काम नहीं चलेगा. तो अब क्या करते हैं हम लोग, यहाँ दे देते हैं, ये 0 है, ये 1 है. देखो क्लॉक 1 है तो ये दोनों 1 है, 1 है ये 0 है तो यहाँ 1 आ गया, और ये दोनों 1 है तो ये इसको देखना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या इनपुट है. तो लेट अस से वो छोड़ दो, हम लोग देखेंगे सिर्फ ये अगर ये 1 है तो क्या होगा. नाउ दिस इज 1, अगर ये 1 है तो हमको ये आउटपुट पता करना पड़ेगा कि यहाँ क्या है, हमको ये पता करना पड़ेगा, इसके सिवा हम लोग कुछ नहीं कर सकते. तो हमको एज्यूम करना पड़ेगा, तो चलो मैं q इक्वल टू एज्यूम किया पहले 0, तो क्या चेंज आता है देखते. जब q इक्वल टू 0 एज्यूम किया तो q बार इक्वल टू 1 रहेगा, फिर ये यहाँ 1 आएगा. इस अपर NAND के इनपुट में दोनों 1 आ गए तो आउटपुट क्या आएगा बताओ NAND का, 0. इसका मतलब 0 रखा तो 0 एज्यूम किया तो 0 ही रहा. चलो अब दूसरा एज्यूम्पशन करते कि 1 था तो क्या आएगा. मैंने एज्यूम किया है 1, हम एज्यूम कर रहे हैं इनपुट है 01, तो ये 0 है, ये 1 है और ये क्लॉक 1 है, तो ये दोनों 1 है. यहाँ 0 आया करके ये 1 आ गया. और अब हम एज्यूम कर रहे हैं q इक्वल टू क्या होगा तो हमको मालूम नहीं. अगर q इक्वल टू हमने एज्यूम किया 0 तो यहाँ ये 0 यहाँ आ जा रहा है, और q इक्वल टू 0 किया तो ये 1 रह रहा है, ठीक है. तो यहाँ पे 1 आ गया, यहाँ 1 आ गया, ये दोनों 1 है तो ये 0 हो गया. इसका मतलब जब 0 एज्यूम किया तो 0 ही आया. अब दूसरा एज्यूम करके देखते हैं कि q इक्वल टू 1 है तो क्या होता है. तो जरा ध्यान देना, मैं अब एज्यूम कर रहा हूँ यहाँ पे 1, जब ये 1 एज्यूम किया तो यहाँ पे जैसे ये जो है ये हो गया, ये जब 1 एज्यूम किया तो यहाँ पे 1 आ गया, ये तीनों 1 है तो ये 0 आ गया, एक भी इनपुट 0 रहा तो यहाँ 1 आ जाता है, और ये 1 यहाँ आ गया तो ये दोनों 1 है करके यहाँ पे हो गया 0. इस चक्कर में 1 रखा तो भी 0 आया, 0 रखा तो भी 0 आया, और इसीलिए ये 0 होगा, और इसको एज यूजुअल हम रिसेट ही बोलते हैं. ये समझ में आया कि फिर से बताऊं मैं रिपीटेड, ये 1 है, ये 1 है और हम यहाँ पे इसको 0 ले रहे हैं और इसको 1 ले रहे हैं. जब एक भी इनपुट 0 रहता है तो हम कुछ नहीं देखते, यहाँ पे 1 आ जाता है. अब ये दोनों 1 हो गए, ठीक है. अब यहाँ क्या होगा तो हम बता नहीं सकते, तो हमको एज्यूम करना पड़ेगा. तो मैंने q इक्वल टू 0 एज्यूम किया. जब q इक्वल टू 0 एज्यूम किया तो q बार इक्वल टू 1 आ जाता है. अब जब ये 1 आ गया तो यहाँ पे 1 है, ये यहाँ से यहाँ तक 1 आ गया. जब दोनों 1 है तो आउटपुट फिर से 0 हो गया, इसलिए ये 0 हो गया. अब 1 एज्यूम करके देखो. अब ये 1 एज्यूम किया, ये 0 आ गया, ये 1 एज्यूम किया तो यहाँ पे 1 आ गया, ये तीनों 1 आ गए, ये तीनों 1 आ गया तो ये 0 आ गया. जब ये एक भी इनपुट 0 आता है तो ये वापस ये 1 हो जाता है. जब ये 1 रहेगा तो ये 1 यहाँ आएगा. ये जब दोनों 1 है तो अब 0 हो गया. इसका मतलब 1 रहे या 0 रहे आउटपुट क्या आ रहा है, 0 आ रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं रिसेट. सेम वे सिमेट्रिकली अपोजिट होने के कारण जब इसको मैं इसको 1 करूंगा, इसको 0 करूंगा, तो सेम अपोजिट हो जाएगा, इसलिए ये सेट हो जाएगा.
वन जीरो पे सेट हो जाएगा, सिमेट्रिक है, क्यू और क्यू बार अपोजिट रहेगा ना, तो जब भी जीरो जीरो आया था तो अब वन आ गया, ठीक है सर? एक बार रिपीट करना चलेगा। अच्छा ये देखो, ये दे दिया मैंने इसको वन, ये दे दिया जीरो, क्लॉक वन है, ये दोनों वन है और यहाँ पे एक इनपुट जीरो आ गया। जब एक भी जीरो इनपुट आता है तो ये वन हो गया, इसका मतलब ये अब इस चीज के लिए वेट करेगा। अब ये दोनों इनपुट वन है लेकिन ये वाला आउटपुट क्या है मालूम नहीं, तो हमको एज्यूम करना पड़ेगा। तो लेट अस से क्यू को पहले एज्यूम करते हैं जीरो, जब क्यू जीरो है तो क्यू बार क्या रहेगा? वन। वन, ये वन यहाँ पे आ गया, ये तीनों वन हो गए तो ये क्या आएगा? जीरो। अब ये जीरो है तो इसका आउटपुट क्या आएगा इस नैंड गेट का? वन। वन आ गया, तो जब मैंने जीरो एज्यूम किया था तो वन आ गया, ठीक है ना। अब वन एज्यूम करता हूं, जब वन एज्यूम, ये वन है क्लॉक, ये वन है, ये वन है, इसको हमने वन दिया हुआ है, इसको जीरो दिया हुआ है। जब इसको जीरो दिया तो ये वन आके यहाँ रुका हुआ है। अब q इक्वल टू एक बार जीरो मान के अपन ने एक कर चुके, अब q इक्वल टू मैं वन मान के देखता हूँ कि क्या होगा। तो जब q इक्वल टू वन माना है तो ये वन है तो ये जीरो है, और ये जीरो है यहाँ पे जीरो आ गया। जब जीरो इनपुट एक आ गया तो ये आउटपुट वन हो जाएगा, हो गया, यहाँ पे आउटपुट वन आ गया। अब ये जीरो था, यहाँ जीरो आ गया, एक भी इनपुट जीरो है, ये वापस से वन आ गया। इसका मतलब क्यू को वन एज्यूम किया तो भी वन ही आया, इसीलिए हमने लिखा कि जीरो रहे या वन ये हो जाएगा सेट। ये वन एज्यूम किया, ये जीरो यहाँ आके बैठ गया, ये जीरो आने के कारण वापस यहाँ पे वन ही हो रहा है। तो जीरो के केस में भी वन आया, वन के केस में भी वन आया, इसलिए हमने इसको डायरेक्टली डिक्लेयर कर दिया कि जब वन जीरो देंगे तो हमको वन ही आएगा। अब जरा लास्ट वाले पे ध्यान दो जो कि इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये कंडीशन यहाँ तक के तुम देखेंगे तो आरएस फ्लिप फ्लॉप जैसे ही है, कोई फर्क नहीं है, यहाँ तक आरएस फ्लिप फ्लॉप जैसी ही है, लेकिन हम बोल रहे थे कि आरएस फ्लिप फ्लॉप में एक ड्रॉबैक है, वो ड्रॉबैक हम यहाँ पे निकालने वाले हैं। तो ये अपना के है, ये अपना जे है, और ये फीडबैक जैसे के वैसे। अब क्लॉक वन दे दिया है, जे और के दोनों वन है। अब देखो ये भी वन, ये भी वन, ये भी वन, ये भी वन, मतलब अब ये नैंड गेट जो है ये थर्ड इनपुट पे रिलाय करेगा कि वहां क्या है, उसके ऊपर रहेगा। तो यहाँ ऐसी जब सिचुएशन आती है तो हमको कुछ एज्यूम करना पड़ता है और वहां से हम शुरू करेंगे। तो लेट अस टेक कि इनिशियली क्यू ये जीरो है, जब क्यू जीरो है, ये जीरो माना तो ये जीरो यहाँ पे आ गया, और क्यू जीरो है तो क्यू बार वन है, ये वन यहाँ आ गया, तो अपर वाले नैंड का आउटपुट क्या आएगा? तीनों वन है तो जीरो, जीरो, और यहाँ पे एक इनपुट जीरो है तो यहाँ पे क्या आएगा? वन। वन, एक भी इनपुट जीरो रहा तो आउटपुट क्या आता है? वन। वन, इसका मतलब क्यू वन हो गया, जीरो था तो वन हो गया। अब दूसरा एज्यूम करके देखते हैं, इसको हटा दिया, जीरो जब एज्यूम किया तो वन आया, इतना याद रखो। अब देखते कि वन एज्यूम करके देखते, तो मैंने यहाँ पे वन एज्यूम किया तो ये जीरो आ गया। जब ये वन यहाँ पे आएगा, ये जीरो यहाँ पे आएगा, एक भी इनपुट जीरो है तो ये वन हो जाएगा, ये तीनों वन होने के नीचे नैंड का तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। जब एक भी इनपुट जीरो रहता है जिस नैंड का, तो उसका आउटपुट क्या आता है? वन। वन आता है, मतलब क्यू बार इज वन। जब क्यू बार वन है तो आप डायरेक्टली बोल सकते कि क्यू जीरो है, या तो फिर इस वन को यहाँ पे लेकर जाओ, ये यहाँ पे ये दोनों वन है तो यहाँ आ जाएगा जीरो। इसका मतलब अब क्या हुआ कि जब मैंने क्यू को वन एज्यूम किया तो क्यू नेक्स्ट टाइम में आ गया जीरो। इसका ये मतलब है कि इनिशियल अगर जीरो रहा तो वन आया, वन रहा तो जीरो आया। इसका मतलब यहाँ पे हम नई चीज डिफाइन करने वाले हैं, उसको बोलते हैं टॉगल। ये क्यू बार होता है, मतलब उसका कॉम्प्लीमेंट होता है जो लास्ट आउटपुट है उसका, इसको बोलते हैं टॉगल। ये हमने एक नई चीज डिफाइन की है जिसमें ये वाली एंट्री जो है वो आरएस फ्लिप फ्लॉप से अलग है। इसमें क्या है कि हम जब दोनों वन वन देते तो वहां क्या होता था, रेस कंडीशन आती थी कि वी वर नॉट एबल टू प्रेडिक्ट। यहाँ क्या हो रहा है, टॉगल होता है, अगर जीरो है तो उसका कॉम्प्लीमेंट वन होगा, अगर वन था लास्ट आउटपुट तो उसका कॉम्प्लीमेंट जीरो होगा। ये समझ में आया कि आप लोगों के? ये देखो टॉगल का मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ, ठीक है? ये जेके फ्लिप फ्लॉप दिख रहा है आपको? यस सर। देखो अब हमने दे दिया क्लॉक वन, इनेबल किया जेक बी वन और के बी वन,
ए वन और अब ये जब एक दोनों ऑल इनपुट वन रहते हैं तो थर्ड इनपुट मालूम रहना जरूरी है, उसके बगैर हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। तो इनिशियली हम प्रेडिक्ट करते हैं, लेट अस से ये जीरो है, ये जब जीरो प्रेडिक्ट किया तो क्यू बार वन हो गया। तो ये जो जीरो, यहाँ जो जीरो है ये यहाँ आ जाएगा और यहाँ जो वन है ये यहाँ आ जाएगा। तो जब अपर नैंड का दिख रहे तीनों ये वन है तो ये कितना आएगा, ये कितना हो जाएगा अपर नैंड जीरो। और एक इनपुट अगर जीरो होता है तो दूसरे इनपुट देखने की जरूरत नहीं है, जिस नैंड गेट का एक इनपुट जीरो है उसका आउटपुट क्या आएगा, वन। तो जीरो का वन हुआ। चलो अब एज्यूम करते हैं कि इनिशियली वन था, जब ये वन रहेगा तो ये जीरो हो जाएगा, क्यू बार जीरो हो जाएगा, क्यू बार जीरो है तो ये जीरो आ गया और ये वन एज्यूम किया था तो ये वन आ गया, ये तीनों वन है करके यहाँ जीरो आ गया। जब एक भी इनपुट जीरो रहता है तो उसका आउटपुट क्या आता है बताओ, तुम वन आता है। इसका मतलब क्यू बार वन आ गया, क्यू बार वन आ गया मतलब क्यू जीरो आ गया, या फिर क्या बोलना, ये जो वन आया था इसको यहाँ पे लेकर जाओ, तो वैसे भी इस टाइप से दोनों वन है तो ये जीरो हो जाएगा। तो हम क्या देख रहे कि जब क्यू इक्वल्स टू जीरो था तो ये चेंज हो गया वन, वन था तो ये चेंज हो गया जीरो। इसका मतलब लास्ट आउटपुट जो भी था उसको ये टॉगल करता है, यही एंट्री हमने इसको बताया कि ये लास्ट जो है उसका ये टॉगल करता है। ये आया कि समझ में आप लोगों के, बताइए तो। यस सर। तो हमने देखा कि द डीमेरिट, द ड्रॉबैक व्हिच वाज देयर विद द आरएस फ्लिप फ्लॉप वी हैव रिमूव्ड विद एक्स्ट्रा वन मोर फीडबैक मेकिंग इट एज अ न्यू फ्लिप फ्लॉप दैट इज जेके फ्लिप फ्लॉप। This JK flip-flop very well behaves similar to RS flip-flop, that is SR flip-flop, for all three entries, initial 00, 01, 10. But for last 11, when it was initially in the RS flip-flop, undeterministic, now we are getting a toggle, Q bar. So, are you able to understand this? Hello? Yes, sir. ओके, अगर ये समझ में आ गया तो चलो एक हाथ दो चीज इसमें टाइमिंग डायग्राम के हिसाब से समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा चलेगा, ठीक है, इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, ये क्लॉक हाई एक्टिव है, ठीक है, हाई एक्टिव है। अब देखो इसके इनिशियल तक के क्लॉक लो है तो देर विल बी नो चेंज, क्यू जीरो है तो जीरो ही है, और ये क्यू बार को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, ये कॉम्प्लीमेंट ही रहेगा इसका। अब J इक्वल टू वन हो गया, थोड़ा पहले ही हो गया, लेकिन उसका असर नहीं होगा। कब तक नहीं होगा, जब तक कि क्लॉक इनेबल नहीं होता। जब क्लॉक यहाँ पे हाई हो गया है तब क्या है देखने का, तो यहाँ क्या है बताओ, पर जब क्लॉक हाई हुआ तो J और K की वैल्यू क्या है बताओ, देखो जरा, J इक्वल टू वन और K इक्वल टू, बताओ इस कंडीशन में, इस समय में जीरो जीरो। जब J वन रहता है K जीरो रहता है तो सेट होता है, यानी कि आउटपुट वन होता है। हुआ क्या, आउटपुट हमने यहाँ वन किया, क्या देख रहे हैं आप? यस सर, यहाँ आउटपुट वन किया। अब इस टाइम के बाद अब जे जीरो हो गया और के जीरो है, इस लाइन पे जे जीरो है और के जीरो है, तो जे जीरो और के जीरो रहा तो क्या होता है, नो चेंज, लास्ट आउटपुट नो चेंज। तो अगर हाई था तो हाई रहेगा, इसलिए ये हाई है यहाँ तक के, बराबर है इस क्लॉक तक के। अब जे जीरो हो गया और K1 हो गया, अब आपको क्या लगता है, रिसेट होना चाहिए ना, J0 है और K1 है तो रिसेट होना चाहिए ना? नहीं सर, क्लॉक जीरो हो गई। हाँ, यही तो, यही बताने के लिए मैं बोल रहा था, लेकिन अब आपके ध्यान में आ गया तो अच्छी बात है। बट क्लॉक इनएक्टिव है, देखो क्लॉक का इंपॉर्टेंस कितना है, क्लॉक इज अ मास्टर, क्लॉक की कंडीशन देखना ही पड़ता है इररिस्पेक्टिव ऑफ J एंड K। क्लॉक जीरो है तो दो चेंज, इसलिए वन का वन ही है। अब जब क्लॉक हाई आ गया तब हम ऑब्जर्व करेंगे, जैसे यहाँ क्लॉक हाई है, यहाँ से शुरू हो रहा है क्लॉक हाई, तब क्या है जे और के तब देखेंगे। अब जे जीरो है और के वन है, यहाँ पे देखो जे जीरो के वन, तो रिसेट होगा, तो ये यहाँ पे रिसेट हो गया ना, रिसेट। यस सर। अब यहाँ पे इस टाइमिंग के बाद देखो, इस टाइम के बाद यहाँ पे जे जीरो है और के भी जीरो है, जब दोनों जीरो जीरो है तो नो चेंज, नो चेंज यानी जीरो था तो जीरो ही रहेगा। अब इसके बाद क्या हो गया, यहाँ पे क्लॉक लो हो गया, क्लॉक लो है तो फिर से नो चेंज। अब जब क्लॉक हाई आता है तब हम ऑब्जर्व करेंगे, जब क्लॉक हाई आ गया नेक्स्ट तब देखेंगे कि क्या है। अब देख रहे कि J इक्वल टू जीरो है,
और k इक्वल टू 1 है तो वापस रिसेट होगा, रिसेट ही हो गया। रिसेट यानी लो ही रहेगा, यहाँ पे लो ही रहा, यहाँ लो है, फिर से क्लॉक लो है, फिर इसको लो ही रहेगा। अब जब क्लॉक नेक्स्ट हाई आती तब क्या हुआ है जरा इस पर ऑब्जर्व करो, जे भी वन है और के भी वन है, अब बताओ क्या होगा। इस लाइन के पास देखो, यहाँ पे क्लॉक हाई हो रही है, जब जे भी वन है और के भी वन है तब क्या होता है, टॉगल होता है, मतलब जो लास्ट आउटपुट था उसका अपोजिट होगा। तो लास्ट आउटपुट क्या था, जीरो था, तो जीरो का अपोजिट वन, यहाँ वन हो गया। तो ये क्लॉक हाई रहते तक ये वन हो गया, क्लॉक लो है तो नो चेंज, यानी कि वन का वन ही। अगेन क्लॉक नेक्स्ट आ रही है, क्लॉक हाई है, जे भी वन है, के भी वन है, फिर क्या होता है, जे और वन वन रहा तो टॉगल, यानी कि वन का जीरो, तो ये टॉगल हो गया। फिर क्लॉक लो आ गया, नो चेंज, फिर से दोनों जे और के वन है तो ये टॉगल होगा। अब आया ध्यान में ये पूरा वेवफॉर्म टाइमिंग डायग्राम समझ में आया क्या? इस तरीके से हमको समझना पड़ता है, ठीक है, इस तरीके से समझना पड़ता है। अब जरा एक कंडीशन आपको ये बताता हूँ कि सपोज, यानी ये जनरली मैं कई बार एग्जाम में भी पूछता हूँ इसलिए आप अलर्ट रहना, ये ब्लॉक डायग्राम है जेके फ्लिप फ्लॉप का। सपोज 1 kHz का क्लॉक दिया और जे और के दोनों वन कर दिया, तो आउटपुट की फ्रिक्वेंसी क्या होगी। चलो ये क्लॉक है और इनिशियली हम एज्यूम करते कि हमारा जो आउटपुट है वो जीरो था, ठीक है, ये जीरो, ये जीरो, और अब क्लॉक हाई हो गया। जे और के क्या है बताओ तो, क्या कंडीशन दी है, वन दिया है, तो जब जे और के वन रहता है तो क्या होता है, टॉगल होता है ना, तो आउटपुट जो है जीरो था तो आउटपुट क्या बनेगा, वन, वन बन गया, ये वन आ गया, यहां तक के क्लॉक हाई है तब तक के वन हो गया। अब क्लॉक लो है तो क्या रहेगा, नो चेंज, नो चेंज यानी वन ही बनेगा। अब फिर से क्लॉक हाई आ गई और इनपुट क्या है, फिक्स कर दिया उसको, तो जे और के वन यानी टॉगल करेगा, क्या होगा फिर, जीरो हो जाएगा, जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, और जब क्लॉक लो है तो नो चेंज आएगा, फिर से क्लॉक हाई आई है टॉगल हो जाएगा, फिर क्लॉक लो है सेम रहेगा। ऐसे करते हुए कुछ लग रहा है, कुछ ध्यान में आ रहा है, ये डायग्राम कैसे बन रहा है, देख रहे कि इसका टाइम पीरियड अगर टी है तो इसका टाइम पीरियड टी डैश मान के चलो कितना होगा, तो आप देखेंगे टी डैश इक्वल्स टू 2t हो रहा है, क्या देखो तो जरा डबल टी हो रहा है क्या, यहां तक है, इसका टाइम पीरियड इसके डबल है, क्लॉक के डबल है तो फ्रीक्वेंसी हाफ हो जाएगी, तो एफ डैश इक्वल्स टू एफ बाई 2 हो जाएगा, रेसिप्रोकल निकालो दोनों का, इसका मतलब 1 kHz डिवाइड बाई 2, इसका ही मतलब 500 Hz, यानी कभी भी याद रखो कि जो आउटपुट है वो टॉगल मोड में हाफ हो जाती है, हाफ फ्रीक्वेंसी हो जाती है, ये पसर रहा है, ये इलॉन्गेट हो रहा है, आप देख रहे हैं कि ये यानी क्लॉक जो बहुत छोटे छोटे थे वो बड़े बड़े हो रहे, टाइम पीरियड बढ़ रहा है, टाइम पीरियड बढ़ रहा है मतलब फ्रीक्वेंसी घट रहा है, हाफ हो गया है, ठीक है ना, समझ में आया कि ओके। अब इसी में कुछ वेरिएशन रहते हैं, बिफोर गोइंग टू न्यू चीज एक दो चीज बताता हूँ। ये जो हम क्लॉक देखते हैं ना, क्लॉक उसको ट्रिगरिंग बोलते हैं, यानी ट्रिगर करना, तो इसके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, बहुत सारे बोले 200 टाइप्स होते हैं। एक होता है लेवल ट्रिगर, अभी तक हम जो बात कर रहे थे वो लेवल ट्रिगर्ड की बात कर रहे थे, लेकिन एक एज ट्रिगर्ड भी होता है, अभी क्या फर्क है इसमें जरा देखते हैं। लेवल ट्रिगर्ड यानी जैसे अगर ये क्लॉक है तो इसके इस लेवल से ये काम करेगा, या तो इसको हाई लेवल या इसका लो लेवल, इसका हाई लेवल पे या इसके लो लेवल पे, तो इसके हिसाब से इसके दो डिवीजन और होते हैं, एक हाई लेवल ट्रिगर्ड बोल सकते हैं या इसको पॉजिटिव पॉजिटिव भी बोलते हैं, पॉजिटिव ट्रिगर्ड, और एक लो लेवल ट्रिगर्ड। इसका मीनिंग क्या है कि ये जो है और इधर की जो है, यानी हाई लेवल ट्रिगर्ड में ये एक्टिवेट होगा इसके हाई पे, जबकि लो लेवल में क्या होगा, ये ट्रिगर्ड होगा इसके लो पे, इस तरीके से। अब एज ट्रिगर्ड क्या रहता है, तो एज ट्रिगर्ड यानी कि अगर ये क्लॉक है तो ये एक्टिवेट होता है इसकी इस एज पर, ये एज, ये एज, ये है एज, ये है, तो इसमें दो एज होती है, क्या होती है, एक ये जीरो से वन जा रहा है ना,
तो इसको हम बोलते हैं राइजिंग एज, और ये 1 से 0 जा रहा है तो इसको फॉलिंग एज बोलेंगे। ये राइजिंग, ये फॉलिंग, इसी को यानी दो में डिवाइड, इसको पॉजिटिव एज ट्रिगर बोलते हैं, राइजिंग यानी पॉजिटिव, और ये निगेटिव एज ट्रिगर्ड बोलते हैं। इसमें निगेटिव ट्रिगर्ड का हम लोग यूज करने वाले बात। तो इसका ये मतलब है कि अगर ये क्लॉक है तो ये एक्टिवेट होगा इसके इस पॉजिटिव पे, ये पॉजिटिव पे, ये राइजिंग एज पे, जबकि निगेटिव में किस पर ट्रिगर होगा तो ये होगा इसके फॉलिंग एज पे। निगेटिव एक लेवल ट्रिगर्ड होता है, एक एज ट्रिगर्ड होता है। तो लेवल ट्रिगर का प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पूरे लेवल में तुमको देखना पड़ता है, जबकि एज में क्या होता है वो उसी टाइम पे मोमेंटरली जंप करता है 0 to 1 या 1 to 0। तो ये ज्यादा प्रिफर किया जाता है एज ट्रिगर। ठीक है, शार्पनेस चाहिए, रिजल्ट को जिसको बोलते हैं डिटर्मिनिस्टिक चाहिए, तो हम एज ट्रिगर प्रिफर करते हैं। और एज ट्रिगरिंग कैसे तैयार होंगी, बड़ा सिंपल सा है कि सपोज ये क्लॉक आप दे रहे हैं, ये स्क्वायर पल्स आप दे रहे हैं, अगर ये किसी आरसी कॉम्बिनेशन से दे दिया तो आपको मालूम है कि ऐसा आरसी रहा तो ये डिफरेंशिएटर जैसे काम करता है। तो इसका अगर ये है तो डिफरेंशिएशन क्या आएगा इसका, तो आप देखो कि ये 0 से 1 गया है तो ये इम्पल्स है तो ये ऊपर ही जाएगा। इम्पल्स, इम्पल्स का डेरिवेटिव इम्पल्स ही आता है, जबकि कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव क्या आता है बताओ तो 0 आता है। कॉन्स्टेंट का डेरिवेटिव 0 आता है, इसलिए ये मैं जिसको बोलते हैं आइडियल बना रहा हूं पहले, इसका फिर ये निगेटिव तो ये निगेटिव आएगा, ये पॉजिटिव तो ये ऐसा आएगा, ये निगेटिव तो ऐसा आएगा। लेकिन रियलिस्टिकली कैसे आएगा, ये रियलिस्टिकली ऐसा आएगा, ऐसा शूट करेगा और फिर धीरे से ऐसा नीचे आएगा, फिर ये ऐसा आएगा और ये ऐसे जंप करेगा। ये पॉजिटिव के वक्त ऐसे पॉजिटिव एज दिखेगी, निगेटिव के वक्त निगेटिव दिखेगी। अब सबको आपको पॉजिटिव एज ट्रिगर बनाना है तो आप क्या करेंगे बताइए तो, मुझे पॉजिटिव एज ही चाहिए था फिर क्या करूं मैं, बस इसके आगे एक डायोड लगा दो। तो यहाँ अगर स्क्वायर था तो यहाँ एजेस आ गया, जबकि यहाँ क्या आएगा, यहाँ सिर्फ पॉजिटिव एज आएगा। ठीक है, और निगेटिव एज चाहिए तो क्या करना पड़ेगा बताओ भाई, बताओ मुझे निगेटिव एज चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, नहीं बता पा रहे, रिवर्स कर दो, यस बराबर परफेक्ट, वही लॉजिक जमना चाहिए, समझ में आना चाहिए, डायोड को हम लोग अपोजिट कर देंगे। ठीक है ना, तो आज हमने क्या पढ़ा, अभी जेके फ्लिप फ्लॉप विच गिव्स अस द रेमेडी ओवर आरएस फ्लिप फ्लॉप, इट सॉल्व्स द प्रॉब्लम ऑफ रेस कंडीशन एंड इट गिव्स अस ए एक्स्ट्रा आउटपुट दैट इज व्हेन जे एंड के बोथ आर 1 वी गेट ए आउटपुट एज अ टॉगल, मींस इट टॉगल्स द लास्ट आउटपुट। देन वी हैव सीन डिफरेंट वेज ऑफ ट्रिगरिंग, लेवल ट्रिगर्ड, एज ट्रिगर्ड। इन लेवल ट्रिगर्ड वी हैव 2 टाइप्स, हाई लेवल ट्रिगर्ड, लो लेवल ट्रिगर्ड। सिमिलरली इन द एज ट्रिगर्ड, पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड एंड निगेटिव एज ट्रिगर्ड। ये कभी कभी क्वेश्चन पूछता है, अगर थ्योरेटिकल आया तो ये आपको समझने को आने। अब इसमें एक और इनपुट्स होते हैं, 2 मोर इनपुट्स होते हैं, दैट इज प्रीसेट एंड क्लियर। सो लेट अस सी दैट वन। ठीक है, कि क्या होता है ये, अब हमारा इवोल्यूशन कैसे हुआ था याद करो। अभी हम देखेंगे कि जेके फ्लिप फ्लॉप विथ प्रीसेट एंड क्लियर। तो अब पहले हमारे 2 इनपुट थे RS या JK, फिर 3rd इनपुट आया क्लॉक, अब 2 नए और इनपुट बढ़ा रहे हैं प्रीसेट एंड क्लियर। ये क्या होता है जरा देख, तो हम कैसे बनाते हैं डायग्राम। सबसे पहले इसलिए भूलना नहीं है, 2 NAND ले लिया, इनको क्रॉस कपल्ड कर दिया। मैं रेडीमेड डायग्राम ले सकता हूँ लेकिन आपको इसकी जर्नी, इसको समझ में आना चाहिए करके मैं बार बार बना रहा हूँ। इसके बाद इसका नेक्स्ट, यहाँ पे एक NAND, यहाँ पे एक NAND। दूसरा काम क्या रहता है कि इन दोनों के क्लॉक कॉमन करना, ये कर लिया आपने क्लॉक कॉमन। फिर आप यहाँ पे एक इनपुट देते हैं, पहले RS था तो SR लिखते थे, अब JK है तो JK लिखेंगे, इसको J, इसको K। इसके बाद क्या करते हैं आप, जानबूझ के मैं अलग कलर से दिखा रहा हूँ, करेक्ट फीडबैक, और वो क्रॉस कपल्ड फीडबैक रहेगा। अब यहाँ पे 2 नए इनपुट्स हमको डालने हैं, उसको नाम दिया है प्रीसेट एंड क्लियर। तो ये इनपुट्स हम देंगे यहाँ पे, इसको नाम दे देंगे प्रीसेट और यहाँ पे 1 दे देंगे क्लियर। टू बी वेरी फ्रेंकली ये लो एक्टिव रहता है, इसलिए इसको बार और इसको भी बार दिखा सकते हैं। आपको बताया था कि सब और एड के वक्त कॉम्प्लीमेंट लिखा था, यानी कि ये लो एक्टिव है ऐसे बताया था,
याद आ रहा है कि वो लो एक्टिव रहेगा. यस, तो प्रीसेट एंड क्लियर का क्या फंक्शन है, लेट अस सी. सबसे बड़ी बात, ये प्रीसेट एंड क्लियर, दीज आर कॉल्ड एसिंक्रोनस इनपुट. एसिंक्रोनस इनपुट क्यों बोलते हैं, जरा देखो. दिस जे एंड के आर सिंक्रोनस इनपुट, मींस इट इज सिंक्रोनाइज विद दिस क्लॉक. मींस अनलेस एंड अंटिल क्लॉक इज इनेबल्ड, द जे एंड के विल हैव नो इफेक्ट. जबकि क्लॉक लेफ्ट हैंड साइड में है, लेकिन प्रीसेट और क्लियर ये राइट हैंड साइड के नैंड गेट में लगा है. मतलब ये प्रीसेट एंड क्लियर में जो भी चेंजेस होंगे, ही इज नॉट गोइंग टू वेट फॉर क्लॉक. इट मींस दिस प्रीसेट एंड क्लियर आर हैविंग ए मास्टरी ओवर क्लॉक, और वी कैन से इट इज सुपरसीडिंग द क्लॉक. इट हैज नो इफेक्ट ऑफ क्लॉक, एंड दैट्स व्हाई इट इज एसिंक्रोनस, नॉट सिंक्रोनस. ए मींस नेगेटिव, नॉट सिंक्रोनस. आर यू गेटिंग इट? अभी देखते कि इसका फंक्शन कैसे रहता है. सपोज प्रीसेट को मैंने लो दे दिया तो क्या होगा, सोचो आप जरा. कि अगर मैंने प्रीसेट को लो दे दिया तो ये जो नैंड गेट है यहाँ वाला, इसको जीरो दे दिया तो आउटपुट क्या आएगा उसका? एक भी इनपुट जीरो हुआ तो क्या होता है आउटपुट? वन. एक भी इनपुट जीरो रहा तो आउटपुट वन हो जाता है. इसका मतलब आपने क्लॉक नहीं देखा, जे क्या है, के क्या है, कुछ भी नहीं देखा, तब भी आपने आउटपुट डिक्लेयर कर दिया कि नहीं. Yes, sir. इसका मतलब, इसीलिए इसका नाम है प्री सेट. यू कैन प्री सेट इट, यू कैन सेट इट इनिशियली विदाउट वेटिंग फॉर एनी क्लॉक. वी कैन प्री सेट एट एनी मोमेंट. अगर सपोज कोई फंक्शन चल रहा है, सपोज जे एंड के दोनों हाई दिया है, टॉगल चल रहा है, कुछ चल रहा है, लेकिन प्रीसेट को मोमेंटरीली लो दे दिया तो उसका आउटपुट वन हो जाएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ जे के क्लॉक कुछ भी. इसलिए उसको प्री बोला है, प्री सेट. यू कैन प्री एट एनी टाइम यू कैन सेट. और लो एक्टिव है, लो देंगे तो सेट करेगा. अब क्लियर का काम क्या है, तो आप समझ सकते, क्लियर यानी जीरो करना. कैसे, जरा देखते हैं. आप ही बताओ कि अगर मैंने क्लियर को लो दे दिया तो क्या होगा. क्लियर लो कहां है, नीचे वाले नैंड गेट में कि ऊपर वाले में लगा है? नीचे वाले में. नीचे. तो जब भी इनपुट लो जीरो देते हैं तो उस आउटपुट क्या होता है उस नैंड गेट का? वन होता है. इसका आउटपुट अगर क्यू बार वन है तो क्यू क्या रहेगा? जीरो. इसका यही मतलब है कि क्लियर अगर हमने एक्टिवेट किया तो क्लियर हो जाता है, मतलब कंटेंट क्लियर हो जाते हैं. क्लियर होना यानी कि आउटपुट जीरो होना. और प्रीसेट को अगर लो दे दिया तो आउटपुट प्री सेट होता है, मतलब एक वन बन जाता है. तो चलो इसका मैं ट्रूथ टेबल बनाता हूँ, जबकि आपको ऑलरेडी आइडिया आ गया है. कि क्या, तो अब हमारा प्रीसेट और क्लियर जो है ये सुपरसीड कर रहा है, ये एमएसबी में रहेगा. बाद में क्लॉक रहेगा और बाद में जे और के रहेंगे. देख रहे, इतने इनपुट, लेकिन हमको इतना बड़ा ट्रूथ टेबल बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें ज्यादा फंक्शन की जरूरत नहीं है. बाकी इसमें डोंट केयर अपने आप आ जाता है. प्रीसेट और क्लियर बोथ जीरो कभी भी नहीं करते, ठीक है, क्योंकि हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकेंगे. नॉट यूज्ड, क्योंकि दोनों के दोनों ये होने को देखेंगे ना वन. अगर इसको भी जीरो दे दिया, इसको भी जीरो दे, दोनों के दोनों वन होने की कोशिश करेंगे, तो ऐसा कभी करते नहीं. फिर नेक्स्ट क्या रहेगा? जीरो वन. बताओ क्या होगा? प्रीसेट जीरो दे दिया तो क्या होगा? प्रीसेट हो जाएगा, वन हो जाएगा. अगर वन जीरो दे दिया तो क्या होगा? क्लियर जीरो. यस, जीरो, और उसको मीनिंग है क्लियर. अगर दोनों वन वन है तो क्या होगा? तो ये अपना पहले जैसा, इस नैंड को भी इसने इनेबल कर दिया, इस नैंड को भी इनेबल कर दिया, जो पहले का जेके फ्लिपफ्लॉप पे वैसे काम करेगा, नॉर्मल जैसे काम करेगा. अब नॉर्मल जैसे काम करेगा ने क्या कि अगर क्लॉक जीरो दे दिया तो फिर ये जेके को कोई नहीं दिखते हुए, देयर विल बी नो चेंज. नेक्स्ट इनपुट वन वन, ये अगर वन है तो इसकी पहली कंडीशन जीरो जीरो, फिर जीरो वन, फिर वन जीरो, और फिर वन वन वन. अगर जीरो जीरो आया तो नो चेंज, अगर जीरो वन आया तो रीसेट, अगर वन जीरो आया तो सेट. और दोनों वन वन आया तो क्या होगा? जे और के दोनों वन वन हो गए तो टॉगल. टॉगल. देख रहे, इतने ज्यादा इनपुट है, लेकिन समझ अगर गए, बराबर दिमाग लगाया, बरोबर समझने की कोशिश किया, तो इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट. अदरवाइज ये पांच इनपुट्स है तो 2^5 ना 32 एंट्रीज आ सकती थी, लेकिन ये छोटे इसमें इसका बन गया ट्रुथ टेबल. क्यों? क्योंकि डोंट केयर आ रहे इतने सारे. तो आई होप कि यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस. यस सर. ये सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस को थोड़ा समझने की कोशिश करना. अच्छा, इसने आरएस फ्लिप फ्लॉप ला लिया यार, ठीक है, ये आरएस फ्लिप फ्लॉप एक्चुअली जेके बनाना था. ये मैं बना रहा हूँ एक, इसमें कैसे दिखाया, ये देखो क्लॉक कॉमन है और ये इस तरीके से फीडबैक इधर से क्रॉस आया है, ऊपर से ना दिखाते हुए अंदर से दिखाया है.
तो अपना वाला ही डायग्राम याद रखो, और ये प्रीसेट यहाँ पे लाया है, क्लियर यहाँ पे लाया है एज यू। तो हमने अभी जो बनाया इसका, फिर अभी जो बनाया इसका ब्लॉक डायग्राम कैसे बनेगा, इसका ब्लॉक डायग्राम इस तरीके से रहेगा। सपोज ये जे, ये के, ये क्यू, ये क्यू बार, ये क्लॉक, अगर यह बबल दिखाया तो लो एक्टिव, और प्रीसेट और क्लियर इस तरीके से दिखाया जाता है। ये देखो बबल दिखाया, इसका मतलब लो एक्टिव, और यहाँ पे क्लियर, ये हो गया जे के प्रिंट, इस तरीके से ब्लॉक डायग्राम। सो आई होप यू आर एबल टू अंडरस्टैंड दिस। यस सर। We have come to end of this topic,